नमस्कार दोस्तों, हमारे विशेष फर्नीचर चैनल में स्वागत है। आज हम नया वीडियो लेकर आए हैं जिसमें हम आपको दिखाएंगे कि कंसील डोर क्लोजर किस तरह से लगाया जाता है। तो चलो हम वीडियो में दिखाते हैं। चलो शुरू करते हैं। ये ऑफिस है, इसका जो एंट्री दरवाज़ा है, यहाँ पे हम ये कंसील सिस्टम लगाएंगे, डोर क्लोजर। तो आगे देखते हैं हम। तो दोस्तों हमारे पास है ये इनॉक्स का डोर क्लोजर। इसमें क्या क्या आता है हम आपको दिखाएंगे। ये है 24 mm का, जो हम 32 mm डोर के लिए इस्तेमाल करेंगे। ये जो पट्टी है ये ऊपर की तरफ लगेगी। ये रोड है जो यहाँ पर लगाया जाता है। तो यहाँ पे हम देखेंगे कि हमें इसमें जो इंस्ट्रक्शन दिया गया है किस तरह से लगाया जाएगा, कितना छोड़ना है, सब इसमें है लिखा हुआ। हम आपको फिर भी दिखा देंगे कि हमें कितना छोड़ के लगाना है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ लिखा हुआ है कितना छोड़ना है। तो हमें यहाँ पे 88 mm छोड़ के इसको लगाना है। तो हम और ये दोनों जो है एक ही लेवल में लगाना है। पहले हम इस दरवाजे को ऊपर नीचे ला देते हैं। अब इसमें किस तरह से लगाया जाता है हम दिखाएंगे आपको। दोस्तों हम यहाँ पे 88 mm जो कि डायग्राम में दिया गया है छोड़ देंगे, यानी कि 3.25 इंच छोड़ने के बाद ये हम इसको लगाना स्टार्ट करेंगे जिस तरह से आप वीडियो में देख रहे हैं। तो यहाँ पे हमने पहले ही लेमिनेट लगा दिया है। आपको मैं बताना चाहूँगा कि ये काम लेमिनेट से पहले अगर आप कर देते तो बहुत ही अच्छा रहेगा। तो लेमिनेट और विनियर जो भी लगाना है उससे पहले ही आप दरवाजे के ऊपर ये सिस्टम पहले से मंगवा लें और फिर बाद में कोई दिक्कत नहीं रहेगी। तो आप देख रहे हैं हमने मार्किंग कर लिया। अब हम इसके हिसाब से फिर इसके अंदर ड्रिलिंग करके इसको हम फिक्स करेंगे।
हमने छोड़ा था वही छोड़ेंगे। दोस्तों यहाँ पे इस पट्टी को हमने यहाँ पे फिक्स कर दिया है। अब इसको दरवाज़ा हम लगाएंगे। दरवाज़ा लगाने के बाद यहाँ पे जो ये पट्टी दिख रही इसको लगा देंगे इस तरह से, जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं। तो ये आखिरकार हमारा कंसील डोर क्लोजर सिस्टम पूरा लग गया है। आपको ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम ऐसे वीडियो लाते रहे जो आपको फर्नीचर काम में बहुत ही यूज़फुल होंगे। यहाँ आप जो दो देख रहे स्क्रू, ये दरवाजे की स्पीड यानी कि चाल को सेटिंग करने के लिए दिए गए। इसको घुमा के आप इसकी स्पीड को सेटिंग कर सकते हैं।